आलोक सर, गुड गुड मॉर्निंग मैम। मॉर्निंग सर। हमारे बच्चे ऐड हो रहे हैं, अभी काफी बच्चे हैं पेंडिंग में, तो किए ऐड कर दूंगा। यस सर। मैम बोलते ध्यान नहीं दे। बेटा जिन जिनके कैमरे बंद है वो कैमरे खोलो अपने। आदोश बंसल कैमरा खोलो। अगर मुझे किसी का भी कैमरा ऑफ मिला तो मैं रिमूव कर दूंगा यहाँ से उसको, तब कैमरे ऑन रखेंगे अपने। चलिए मैम, बच्चे ऐड हो गए, काफी हो गए अब तो। अभी दो ओके सर। सो वंस अगेन गुड मॉर्निंग। एज यू नो वी डिड टिल द चैप्टर नंबर सेकंड ऑफ कंप्यूटर, और लास्ट चैप्टर में आपको मैंने रिवीजन ही लिया था क्योंकि आपके दो चैप्टर्स में हो चुके थे, दो चैप्टर का रिवीजन लिया था। टुडे आई विल टेक द थर्ड चैप्टर ऑफ ए कंप्यूटर, दैट नेम इज ऑपरेटिंग सिस्टम। फर्स्ट ऑफ ऑल आप सभी लोग रीडिंग करेंगे एंड देन आई विल एक्सप्लेन। ओके सर, एक एक करके अनम्यूट कर दीजिए, हैंड रेस करिए जिसे रीड करना है। ओके ओके मैम, ओके है ना, जिसे रीड करना है वो हैंड रेस कीजिए। सिया गुप्ता फर्स्ट। यस सिया। सिया बेटा अनम्यूट योरसेल्फ, अनम्यूट करो बेटा अपने आपको। सिया अनम्यूट योरसेल्फ। तनिष्क अग्रवाल ऑपरेटिंग सिस्टम। श्रेया, यू हैव लर्नड अबाउट कंप्यूटर सिस्टम एंड इट्स कॉम्पोनेंट्स, नाउ इट्स टाइम टू लर्न अबाउट ऑपरेटिंग सिस्टम। कॉम्पटी, व्हाट इज ऑपरेटिंग सिस्टम? वेट, लेट मी tell you about it. Operating system, computer needs your instructions to work. It does not understand any of your language. It has its own language to work, but still it understands your problems and solve them. This work is done by a special software. It is called operating system. Operating system is a very important software. It controls and manages all the working in a computer. An operating system is a software program that enables the computer, so hardware, to communicate and operate with the computer software. A computer is useless without an operating system. There are different operating systems. Some of the popular operating systems are Microsoft Windows, Microsoft Windows 8,
लिनक्स, यूनिक्स, मैक ओएस, माइक्रोसॉफ्ट विंडोज। और नेक्स्ट वन, म्यूट योरसेल्फ। नेक्स्ट वन दर्श, दर्श बगे, डन डन दर्श, अनम्यूट योरसेल्फ। माइक्रोसॉफ्ट विंडोज इज एन ऑपरेटिंग सिस्टम। इट गिव्स यू वेरियस ऑपरेटिंग इन द फॉर्म ऑफ मेन्यू, ऑप्शंस, आइकन्स और ग्राफिक्स। You can choose any option. It is the most popular software in the world. It is made by a company called Microsoft Corporation, USA. It is very popular because it is very easy to use. You do not have to remember all the commands because it is graphics based operating system. It has small pictures called icons. On clicking these icons, you can do different things. Programs are arranged in different folders, files, and directories. Bas, now mute yourself. Next one. Wait, ma'am. Unmute yourself. Yes, Adhya. Starting. Beta, zor se bolo, aapki voice nahi aa rahi. Beta, unmute. Chalo, bolo. आद्या बोलिए। गुड मॉर्निंग मैम। गुड मॉर्निंग। स्टार्टिंग एमएस विंडोज, स्विच ऑन द कंप्यूटर, इट लुक्स आउट फॉर द विंडोज 7 ऑपरेटिंग सिस्टम। बेटा थोड़ा और तेज बोलो, बाकी बच्चों को सुनाई नहीं देगा आप कहाँ पर थे। स्टार्टिंग एमएस विंडोज, switch on the computer, it looks out for the Windows 7 operating system stored in the computer as soon as the operating system is found. It starts loading it to its memory. After some time, a screen appears on the monitor. It is called a desktop. On the desktop, there are two icons. One icon, the small pictures on the desktop are called icons. The icons are on the desktop represent a program or software. By double clicking the left mouse button on these icons, you can open them. This is called executing the program. The most common icons on the desktop are second taskbar,
At the bottom, there is a bar called taskbar. Taskbar contains a start button, quick launch icon, system tray, and show desktop button. It also shows the open programs. Starting a program in Windows 7 can be explained by opening a paint program. To open a paint program, follow the steps given below. Step 1, click on start button. Step 2, click on all programs. Listen to me. Stop. और अब मुझे बताओ आप कहाँ पढ़ रहे हो? Because of the network issue, बेटा मैं मीटिंग से भी हट गई थी, मुझे नहीं पता आप कहाँ पे पढ़ रहे थे। मैं भी step 3 पे हूँ। हाँ। Starting a program. चलो वहीं पे stop कर लो। अब next one पढ़ेगा mute yourself. अनन्या कुशवा क्लिक ऑन द एक्सेस स्टेप 4 नाउ क्लिक ऑन पेंट विद द माउस अनन्या यस मैम स्टार्टिंग अ प्रोग्राम से पढ़ो यस मैम Starting a program in Windows 7 can be explained by opening a paint program. To open a paint program, follow the steps give below. Step 1, click on start button. Step 2, click on all programs. Step 3, click on मैम ये क्या लिख रहा है एसेसरीज स्टेप 4 नाउ क्लिक ऑन पेंट विद द माउस नाम यू और नेक्स्ट वन वेट मैम सर पलक गुप्ता को ले लीजिए एक सेकेंड पलक गुप्ता यस पलक बेटा अनम्यूट योरसेल्फ यस सर गुड मॉर्निंग बेटा पलक यस मैम बेटे यहाँ से पढ़िए बी अपडेटेड से अपडेट कहाँ गई सिस्टम स्टार्ट करो पेज नंबर 28 पे देखो अनम्यूट करो पहले अपने आप को आप म्यूट हो यस मिला पेज नंबर 28 पे यस मैम आपका क्या पढ़ाई में टू अरेंज icons on desktop follow that ऊपर एक लाइन दी हुई है बी अपडेटेड मिला क्या मैम उसके ऊपर एक लाइन दी है बी अपडेटेड नहीं दिख रहा क्या नो मैम चलो म्यूट योरसेल्फ नेक्स्ट वन वंश गोयल को कीजिए वेट
Yeah, good morning, sir. Good morning, ma'am. Good morning. So, ma'am, be updated. Type paint in search box of Windows 8 start menu. Then select paint. The paint program appears. To arrange icons on desktop, follow the steps given below. Step 1, right click at any blank area of desktop. A menu appears as shown. Step 2, sort by option appears. Step 3, click on the name and the icons will be arranged. To change, mute yourself. Next one. To change desktop background. आप बेटा म्यूट कर लो अपने आप को. सिया का हो गया था. सर आदित्य अग्रवाल को ले लीजिए. Done, ma'am. Ma'am. हाँ आदित्य. मैम कैसे रीड करना है? क्यों आपका ध्यान नहीं है पढ़ाई में? है मैम. आपको नहीं पता बेटा? To change desktop. अब कैसे मिल गया? हाँ यहीं से पढ़ना है. To change desktop background. To change desktop background, follow the steps given below. Step 1, right click over the blank area of desktop. Step 2, select. Mummy, ye kya likh raha hai? Personalize. Personalize option. Step 3, select desktop background from the button of the box. Step 4, you can select a picture from the ones. Ma'am, ye kya likh raha hai? Available. Available by clicking it with your left mouse button. Step 5, to make the changes permanent, click the save changes button at the bottom. Now mute yourself. Next one. Kritika Bansal. Kritika Bansal. Yes, ma'am. Yes, Kritika. Kritika, wait. Kritika Bansal. Yes, ma'am. Yes, Kritika. Yes, sir. To change screen saver. Screen saver is an image which is seen on the computer screen. When the computer for a short interval, when you press any key or move your mouse, you will get back to the normal screen again. To change the screen saver, follow the steps
given below. Step 1. Right click over the blank area of desktop. Step 2. Click on the personalize option. 1. Step select screen saver option from the button of the box. Bottom of the box. Now mute yourself. Apriyan Singh, where are you? Your fan is visible, but not you. Priyan Singh. कहाँ थे आप? आपको कैमरे के सामने बैठना है ना बेटा? और ये जिन जिन के कैमरे बंद हैं, सबको सब लोग कैमरे ऑन करो अपना, वरना मैं रिमूव करूंगा सबको एक साथ। सबको रिमूव कर दूंगा। रिमूव कर देंगे आप अपने कैमरे ऑन कीजिए। कितनी बार बताया जाएगा बेटा? और जो कैमरे के सामने नहीं दिखेगा मुझे, मैं उसको भी रिमूव कर दूंगा। सब लोग कैमरे के सामने दिखेंगे मुझे। सर ये गैलेक्सी A1 A10 कौन है? ये कैमरा ऑफ है इसका। वहां पे रुकना, एक सेकंड मैम। बड़ा कौन है गैलेक्सी? नेम बताओ अपना चैट बॉक्स में। सर अब नहीं है क्लास में। अपने ही नेम से एंटर होना है। शिव्या। गैलेक्सी बेटा अपना नेम बताओ। ये गैलेक्सी लिख रखा है बेटा, आप अपने नेम सर ही एंटर होंगे। आज सर ने कर लिया है, नेक्स्ट टाइम नहीं करेंगे सर। अपना नेम बताओ चैट बॉक्स में मुझे। वीवो, ये वीवो कौन था बेटा? आप मैम कंटिन्यू करिए। ओके सर, नेक्स्ट शब्द अहमद को ले लीजिए सर। ये शब्द क्लिक ऑन द ड्रॉप डाउन और the screen arrow in screen save settings. Step 5. Select any screen save on your saver. बेटा वो सेव नहीं है, सेवर है। आर लगाए ना पीछे तो वो सेवर हो जाता है। करिए blue button and do not move the mouse. Wait for a few seconds and you will get the preview on full screen. Move the mouse to come back the screen save window. Step 7. Check the happy button then click OK. ओके बेटा, आपने क्लिक ऑन अप्लाई बटन है, ठीक है? क्लिक ऑन अप्लाई बटन कहेंगे स्टेप 7 में। क्लिक ऑन अप्लाई बटन देन क्लिक ओके। नाउ म्यूट योरसेल्फ। मानवी स्विच ऑन योर कैमरा। सर ईशानी गुप्ता को ले लीजिए। मानवी कैमरा ऑन करो अपना। ईशानी अनम्यूट योरसेल्फ। यस ईशानी। गैजेट। करिए। गैजेट्स आर मिनी प्रोग्राम्स दैट प्रोवाइड इंफॉर्मेशन एट अ glance and easy
एक्सरसाइज टू मैम ये क्या लिखा है इजी एक्सेस इजी एक्सेस टू फ्रीक्वेंटली यूज टूल फॉर एग्जांपल क्लॉक सिलेंडर पीट हेडलाइन इट्स नॉट सिलेंडर इट्स कैलेंडर इट्स नॉट सिलेंडर इट्स कैलेंडर सिलेंडर होता है कंप्यूटर में कंप्यूटर में सिलेंडर पीट हेडलाइन Windows 7 desktop displays gadgets on the right side of the screen. To add a gadget, follow the step given below. Step 1. Right click on desktop. Step 2. Select gadget option. Step 3. Select the gadget by double clicking. Step 4. The selected gadget appears to on the desktop screen. Now mute yourself. Sir Chirayu Gupta ko unmute kijiye. Recall your memory. Last heading. Last paragraph. Chirayu, look na ek second. Yes. कहाँ पे मैम मिल गया बेटा अनम्यूट योरसेल्फ अनम्यूट करो अपना गुड मॉर्निंग सर गुड मॉर्निंग मैम गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग विंडोज इज एन ऑपरेटिंग सिस्टम दैट controls and manages the functions of a computer. An operating system is like the manager of the computer system. Program are arranged. Manager, okay? Manager of the computer system. Okay, ma'am. Programs are arranged in a different folders. Files. Not arranged, Chirayu. It's arranged. Arranged in a different folders, files and directions. Directories. The small pictures that present different programs are called icons. Taskbar is locked at the bottom. Of. Hey, suno pehle mujhe. Taskbar is located. It's not locked. Located at the bottom of desktop. It's bottom of desktop. Bottom of desktop. You can change desktop background and screen save. Gadgets are small programs. Gadgets are small programs that provide information, for example, clocks, calendar, etc. और thank God तुमने calendar को cylinder नहीं करा. चलो start करते हैं chapter. Now mute yourself. स्टार्ट करते हैं आज का चैप्टर तो चैप्टर का नेम है ऑपरेटिंग सिस्टम चैप्टर की पूरी रीडिंग फिनिश हो गई है तो अब हम चैप्टर स्टार्ट करते हैं चैप्टर का नेम है ऑपरेटिंग सिस्टम फर्स्ट ऑफ ऑल कंप्यूटर से श्रेया
You have learned about the computer system and its components. आपने computer system के बारे में पढ़ा और components के बारे में पढ़ा और उसके components के बारे में पढ़ा. अब हम पढ़ेंगे operating system के बारे में कि operating system क्या होता है. Chirayu, mute yourself. Yes, Comti. Shreya said, Comti, what is operating system? Operating system kya hota hai? Computer said, wait, let me tell you about it. Mujhe wait karo, mujhe iske bare mein batane do ki operating system kya hota hai. Now, operating system. Operating computer need your instruction to work. Is baat to sabko pata hai ki computer ko work karne ke liye instructions ki zarurat hoti hai. Computer koi apne aap se to work kar nahi sakta, hai na? हम लोग अपने आप से वर्क कर सकते हैं. हमें जो वर्क करना है वो हम अपने आप कर सकते हैं. लेकिन जो वर्क अगर जो वर्क कंप्यूटर पे करना है तो हमें कंप्यूटर को इंस्ट्रक्शन देना होगा. कंप्यूटर अपने आप तो कोई काम नहीं कर सकता. इट डज नॉट अंडरस्टैंड एनी ऑफ योर लैंग्वेज. वो आपकी कोई भी लैंग्वेज नहीं समझ सकता. ठीक है, कंप्यूटर आपकी कोई लैंग्वेज नहीं समझ सकता. इट हैज इट्स ओन लैंग्वेज टू वर्क. उसकी अपनी खुद की लैंग्वेज होती है समझने की. ठीक है, आप जो एबीसीडी लिखते हैं वो या जो आपको वो एबीसीडी में ही या अल्फाबेट्स में या लेटर्स में जो आपको रिप्लाई करता है वो कन्वर्ट करके करता है. कंप्यूटर की अपनी लैंग्वेज होती है समझने के लिए. हम जो कंप्यूटर में डेटा डालते हैं वो कीबोर्ड के थ्रू डालते हैं. सबको पता है हम कीबोर्ड के थ्रू ही कंप्यूटर में डेटा डालते हैं. चिरायु ध्यान नहीं है ना पढ़ाई में? मुझे दिख रहे हो तुम स्क्रीन पे? सब बिल्कुल ध्यान नहीं है मैं क्या बोल रही हूँ. कंप्यूटर को कीबोर्ड पे वर्क करने के लिए हम जो वर्क कंप्यूटर में हमें अगर कोई भी वर्क करना है हम तो कीबोर्ड के थ्रू करते हैं, है ना. हम लोगों को तो कीबोर्ड के अल्फाबेट से समझ में आते हैं. तो हम जब कीबोर्ड का यूज करते हैं तब हम कंप्यूटर को इंस्ट्रक्शन देते हैं. यहाँ माउस का भी यूज करके इंस्ट्रक्शन देते हैं. लेकिन कंप्यूटर इस इंस्ट्रक्शन को अपनी ही लैंग्वेज में समझते हैं. कंप्यूटर की अपनी लैंग्वेज होती है. कंप्यूटर हमारी लैंग्वेज को नहीं समझ सकते. बट स्टिल अंडरस्टैंड योर प्रॉब्लम एंड सॉल्व देम. अब देखो अगर कंप्यूटर हमारी लैंग्वेज समझते हैं. यस सर. हर्षद गुप्ता ये सीलिंग कैसे दिख रही है? हर्षद गुप्ता कहाँ हो? हर्षद गुप्ता नहीं है मैम कैमरे में तभी. हर्षद वेयर आर यू? हर्षद कैमरे के सामने बैठना है आपको, ना कि फोन रख देना है एक जगह पे. सामने बैठना है कैमरे के बिल्कुल. मैम कंटिन्यू करिए आप. सर ये शेड्यूल भी नहीं है. बेटा आपको कैमरा इस तरीके से अपने सामने रखना है कि आप लोग दिखो हमें कंप्यूटर कैमरे पर. हम लोग भी दिख रहे हैं ना आपको, तो ऐसे आप लोग भी हमें दिखने चाहिए ना. मैं क्या बताती कि हमारा कंप्यूटर हमारी लैंग्वेज तो समझ नहीं पाता, लेकिन इसकी अपनी लैंग्वेज होती है. लेकिन फिर भी ये हमारी प्रॉब्लम को सॉल्व कर देता है. ठीक है, ये तो एक तो हमारी लैंग्वेज नहीं समझ पाता लेकिन हमारी प्रॉब्लम को सॉल्व कर देता है. वो कैसे होता है? वो होता है दिस इज डन बाय स्पेशल सॉफ्टवेयर. स्पेशल सॉफ्टवेयर की हेल्प से ये हमारे सारे वर्क को समझता भी है, हमारी प्रॉब्लम को सॉल्व कर देता है. इट इज कॉल्ड, और ये स्पेशल सॉफ्टवेयर कौन सा होता है? ऑपरेटिंग सिस्टम. ठीक है, ऑपरेटिंग सिस्टम एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जो कंप्यूटर में हमारी सारी प्रॉब्लम्स को हमारे इंस्ट्रक्शन को समझता है, हमें रिजल्ट देता है और कंप्यूटर में होने वाली हर एक्टिविटी को कंट्रोल और मैनेज करता है. ऑपरेटिंग सिस्टम इज वेरी इंपॉर्टेंट सॉफ्टवेयर. ऑपरेटिंग सिस्टम बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट सॉफ्टवेयर है. इट कंट्रोल एंड मैनेजेस ऑल द वर्किंग इन द कंप्यूटर. अभी मैंने आपको बताया कि ऑपरेटिंग सिस्टम कंप्यूटर में होने वाले सारे वर्क को कंट्रोल और मैनेज करने के लिए ही यूज आता है. मतलब मैनेज करता है वो कंप्यूटर पे होने वाले सारे वर्क को, सारे काम को कंट्रोल करता है और मैनेज करता है. ऑपरेटिंग सिस्टम एक सॉफ्टवेयर प्रोग्राम है दैट एनेबल्स द कंप्यूटर हार्डवेयर टू कम्युनिकेट एंड ऑपरेट विद द कंप्यूटर सॉफ्टवेयर. मतलब कि कंप्यूटर ऑपरेटिंग सिस्टम एक सॉफ्टवेयर प्रोग्राम है जो कंप्यूटर
हार्डवेयर से कम्युनिकेट करती है और ऑपरेट करती है विद द कंप्यूटर सॉफ्टवेयर, मतलब कि कंप्यूटर सॉफ्टवेयर से ऑपरेट करते हैं। कंप्यूटर इज अ यूजलेस विदाउट एन ऑपरेटिंग सिस्टम, ऑपरेटिंग सिस्टम के बिना कंप्यूटर यूजलेस है, कंप्यूटर का कोई यूज नहीं है, कंप्यूटर का कोई मतलब ही नहीं है अगर उसमें एक ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है। देयर आर डिफरेंट ऑपरेटिंग सिस्टम, सम ऑफ द पॉपुलर ऑपरेटिंग सिस्टम, मतलब कि बहुत सारे ऑपरेटिंग डिफरेंट ऑपरेटिंग सिस्टम होते हैं, लेकिन कुछ पॉपुलर ऑपरेटिंग सिस्टम जो है वो है माइक्रोसॉफ्ट विंडो 8, लिनक्स, यूनिक्स एंड मैक ओएस। ठीक है, ये सारे आपके ऑपरेटिंग सिस्टम है जो आपको कंप्यूटर जो आपके जो फेमस है। ठीक है, वैसे तो बहुत सारे होते हैं लेकिन दीज ऑल आर द फेमस ऑपरेटिंग सिस्टम। नाउ नेक्स्ट इज माइक्रोसॉफ्ट विंडो। माइक्रोसॉफ्ट विंडो इज एन ऑपरेटिंग सिस्टम, माइक्रोसॉफ्ट विंडो एक ऑपरेटिंग सिस्टम है। इट गिव्स यू वेरियस ऑप्शन इन द फॉर्म ऑफ मेन्यू, आइकन और ग्राफिक्स। इट गिव्स यू मतलब ये आपको देता है बहुत सारे ऑप्शन मेन्यू के फॉर्म में, आइकन के फॉर्म में और ग्राफिक्स के फॉर्म में। ठीक है, ग्राफिक्स के फॉर्म, आइकन्स तो आपको पता है छोटे छोटे आइकन्स होते हैं कंप्यूटर पे साइड में लेफ्ट में, ये तो सबको पता होगा, थर्ड के बच्चे आप लोग सबको पता होगा आइकन्स क्या होते हैं कंप्यूटर में। लेफ्ट साइड में हमारा आइकन्स होते हैं जिन्हें हम शिफ्ट और मूव भी कर सकते हैं राइट में। ठीक है, और कंप्यूटर में मेन्यू जो खुल के आता है, स्टार्ट मेन्यू पे आप क्लिक करते हो तो एक लिस्ट खुल के आती है, वो मेन्यूज होते हैं। ग्राफिक्स होती है यानी पिक्चर्स होती है जो आप देख के आप जिसे समझ पाते हो, लाइक पेंट है तो पेंट को आप देख के समझ पाते हो कि ये पेंट है, इसमें हम पेंट करेंगे। तो इस तरीके से कंप्यूटर में बहुत सारे ऑप्शन होते हैं इस माइक्रोसॉफ्ट विंडो जो कि एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, और ये आपको बहुत सारे ऑप्शन देता है मेन्यू, आइकन और ग्राफिक के फॉर्म में। यू कैन चूज एनी ऑप्शन, आप किसी भी ऑप्शन को चूज कर सकते हैं। इट इज द मोस्ट पॉपुलर सॉफ्टवेयर इन द वर्ल्ड, ये वर्ल्ड में सबसे ज्यादा फेमस है, सबसे ज्यादा पॉपुलर सॉफ्टवेयर जो है वो यही है। कौन सा है वो? माइक्रोसॉफ्ट विंडो। इट इज मेड बाई कंपनी कॉल्ड माइक्रोसॉफ्ट कॉर्पोरेशन यूएसए। ये किसने बनाया था? माइक्रोसॉफ्ट कॉर्पोरेशन यूएसए ने इसे बनाया था, मतलब माइक्रोसॉफ्ट कॉर्पोरेशन नाम की कंपनी थी यूएसए में जिसने इसे बनाया था। नाउ आलोक सर। यस मैम। द टाइम इज ओवर सो वी शुड स्टॉप द मीटिंग। ओके मैम, ओके। आगे का जितना बचा है वो मैं आपकी नेक्स्ट क्लास में, नेक्स्ट लेक्चर में कंप्लीट करूंगी।